प्रियांश, मैं बहुत डिसअपॉइंटेड हूँ तुम्हारे रिजल्ट से। तुमसे कितनी बार बोला जब मैं बात कर रहा हूँ तो मेरी तरफ देखा करो। ये देखो आजकल के बच्चे बाप के सामने नजरें मिला रहे हैं। अरे अब बोल क्यों नहीं रहे? पहले तो बहुत जबान चलती थी तुम्हारी, अब क्या हो गया है? आई एम सॉरी पापा। ये देखो आजकल के बच्चे बाप के सामने जबान लड़ा रहे हैं। तो क्या करूं, मर जाऊं? मुंडी ऊपर करूं तो प्रॉब्लम, नीचे करूं तो प्रॉब्लम, बोलूं तो प्रॉब्लम, नहीं बोलूं तो प्रॉब्लम। पागल बना के रख दिया आजकल के माँ बापों ने। चल बंटी साइकिल निकाल।